नमस्कार, मैं योगी वरुण पुष्पा आपका RPY चैनल में स्वागत करता हूं। आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, हम ऐसे ही आपको वीडियो लाते रहेंगे। आज हम चर्चा करेंगे सांस से संबंधित प्रॉब्लम के लिए योग। सांस से संबंधित प्रॉब्लम, जिनको सांस फूलने की प्रॉब्लम होती है, जरा से चलने में सांस फूलने लगती है, जरा से सीढ़ी चढ़ने में सांस फूलने लगती है, जरा से कार्य करने में सांस फूलने लगती है, तो ये सभी समस्याओं को दूर करना है तो ये 4 योग हमें करना है अच्छे से। पहला हमारा अभ्यास है, धीरे धीरे श्वास लेना है और पेट फूलता जाएगा। श्वास पूरा बाहर छोड़ना है, पेट सिकुड़ता जाएगा। फिर श्वास भरना है, श्वास पूरा बाहर छोड़ना है, श्वास भरना है, श्वास छोड़ना है, श्वास भरना है। देख रहे हैं पेट फूल रहा है, श्वास छोड़ रहे हैं, पेट सिकुड़ रहा है। ये मैं हाथ इसलिए रख रहा हूँ इससे टी-शर्ट में आपको प्रॉपर मालूम हो कि श्वास छोड़ते समय हमारा पेट अंदर जा रहा है, श्वास भरते समय पेट बाहर आ रहा है। इस तरीके से हमें प्रयास करना है और यह अभ्यास लगभग 10 से 15 बार तक एक बार में करना है। इसी का एक और भाग है, हम श्वास भरेंगे धीरे धीरे, चेस्ट फैलना चाहिए और धीरे धीरे श्वास छोड़ेंगे, चेस्ट सिकुड़ना चाहिए। चेस्ट फैलेगा और सिकुड़ेगा। सीना हमारा धीरे धीरे फैल रहा है और सिकुड़ रहा है लगातार। यह अभ्यास भी हमें 10 से 15 बार तक एक बार में करना है। दोनों हाथ हम सामने लाएंगे, श्वास भरते हुए पीछे आएंगे, श्वास पूरा बाहर छोड़ते हुए वापस आएंगे। श्वास भरना है पीछे, श्वास छोड़ना है वापस, श्वास भरना है और चेस्ट फैलने दीजिए, श्वास छोड़ना धीरे धीरे वापस, श्वास भरना है, श्वास छोड़ना है वापस, श्वास भरना है, श्वास छोड़ना है वापस। यस, ये हमारा दूसरा अभ्यास है और इसे अच्छे से करना है। श्वास भरते हुए पीछे आना है, श्वास पूरा बाहर छोड़ते हुए वापस आना है, श्वास भरते हुए पीछे आना है, श्वास छोड़ते हुए वापस आना है। लगभग 10 से 15 बार तक एक बार में करना है। इसके बाद तीसरा हमारा अभ्यास है अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम के लिए हम करेंगे इस तरीके से, अंगूठे के पास की दोनों उंगलियों को मोड़ लीजिए और इस तरीके से मुद्रा बनाने के बाद में धीरे धीरे राइट साइड की नासिका को दबाव देते हुए लेफ्ट से श्वास भरना है। राइट से धीरे धीरे पूरा श्वास बाहर, राइट से श्वास भरना है, लेफ्ट से पूरा श्वास बाहर, लेफ्ट से भरना है, राइट से पूरा श्वास बाहर, राइट से भरना है, लेफ्ट से पूरा श्वास बाहर, लेफ्ट से भरना है, राइट से बाहर, राइट साइड से भरना है, लेफ्ट साइड से बाहर। यस, लेफ्ट से भरना है, राइट से बाहर, राइट से भरना है, लेफ्ट से बाहर। इस तरीके से ये तीसरा अभ्यास करना है और ये 7 से 10 मिनट तक करना है। 10 मिनट तक जब आप पहुंच जाते हैं तो आपके फेफड़ों की क्षमता आप अपने आप ही बढ़ते हुए देख पाएंगे। आइए, हमारा चौथा अभ्यास है कुंभक, बाह्य कुंभक और अंतः कुंभक। कुंभक हमें कैसे करना है, अंतः कुंभक भी करना है, बाह्य कुंभक भी करना है। अंतः कुंभक श्वास भर के अंदर रोकना है, बाह्य कुंभक श्वास छोड़ के बाहर रोकना है। 3 बार तक गिनना है शुरुआत में, फिर 5 बार तक, फिर 7 बार तक और 10 बार तक। 3 बार तक आपको गिनकर अंदर रोकना है, जैसे श्वास भर लिया और अंदर रोक लिया, 1 2 3, फिर श्वास को पूरा बाहर छोड़ दिया और बाहर रोका, 1 2 3, फिर श्वास को भरा, अंदर रोका, 1 2 3, फिर श्वास को बाहर छोड़ा, बाहर रोका, 1 2 3। इस तरीके से हमें एक प्रैक्टिस करना है और धीरे धीरे इसे बढ़ा के 5, 7 और 10 तक पहुंचाना है। ये प्रैक्टिस हमें चारों अच्छे से करना है।
सांस से संबंधित प्रॉब्लम, जिनको सांस फूलने की प्रॉब्लम होती है, जरा से चलने में सांस फूलने लगती है, जरा से सीढ़ी चढ़ने में सांस फूलने लगती है, जरा से कार्य करने में सांस फूलने लगती है, तो सभी में सभी समस्याओं को दूर कर देगा, सभी में लाभ देगा। ये बहुत कारगर है। और आपसे कोई वीडियो रह ना जाए इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। थैंक यू।